Hello and welcome all of you, and you're watching K Commerce Academy with me, Kunal Singhal. So we have started the second chapter in class 12 business studies, and today's topic is significance of principles of management. The chapter 2 relates to principles of management, and today we will be studying its significance. Okay, before starting that, let's take a quick review. Kal jo humne padha tha, ek jaldi se usko dekh lete hain. Yesterday we studied about the nature or the characteristics of principles of management. Ki jo principles of management hum padhne wale hain, inka nature kaisa hota hai. So first of all, these principles have universal applicability. These are applicable in all countries, in all sorts of organizations. Then these are general guidelines. They do not provide any ready-made solutions. After that, they are formed by practice and experimentation. They have not been formed overnight. After that, they are flexible in nature. They have to be modified before they are applied. After that, they are mainly behavioral because they have to be applied on the human beings. So they are they are applied in the sense so that they need to influence the behavior of the employees. So because we need to influence the behavior of the employees, so these principles are behavioral in nature. After that, these principles of management have cause and effect relationship. However, the degree of result, the intensity of result may vary from person to person, from organization to organization, but still cause and effect relationship is there. And lastly, these principles of management are contingent. It means it is not necessary, it is not compulsory that all the principles will be applied in all the situations, but they will be applied only depending upon the special circumstances. Okay, so let us start with today's topic, that is significance or the importance of principles of management. Examination mein agar aapko question milta hai need for principles of management, to bhi aap yahi points, yahi answer likhne wale hain jo abhi hum padhenge. In all we have six points that will present the importance of principles of management. Ki ye principles of management ki need kya hai bhai, jis topic ko hum padhne wale hain hame pata ho to hona chahiye useful bhi hai ya nahi hai. Ye principles of management aisa to nahi hum jabardasti apply kar rahe hain organizations mein, iska kya kuch hame benefit milta hai. तो हम significance of principles of management बोलें या importance बोलें या benefits बोलें या फिर need बोलें, एक ही meaning होता है. Total यहाँ पे इस तरह के ये six significances, six importances हम पढ़ने वाले हैं. Before that, अगर आपको इनके printed notes चाहिए PDF format में, आप मुझे comment में अपना mail ID mention कर सकते हैं. आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं. इंस्टाग्राम पे मेरी आईडी है कुणाल सिंगल 85. वहाँ पे मैं अक्सर लाइव आता हूँ. आपके जो भी डाउट्स हैं, क्वेरीज़ हैं, उनको मैं फेस टू फेस आपके सॉर्ट आउट कर सकता हूँ. आगे बढ़ते हैं हम लोग आज का लेक्चर. सो आर फर्स्ट सिग्निफिकेंस ऑफ प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज दीज प्रिंसिपल्स प्रोवाइड मैनेजर्स विद यूजफुल इंसाइट्स इन टू रियलिटी. These principles do not provide them with the ready-made solutions, but they provide the managers with the useful insights. मतलब एक उनको thinking provide करते हैं. जो भी managers हैं उनके सामने कुछ different situations आती हैं, तो ये principles की वजह से वो managers को एक thinking area मिलता है, उनको सोचने समझने का कि हमें इस situation में किस तरह का decision लेना चाहिए, वो उनके mind में develop हो जाता है. So these principles helps the managers in developing or they provide with the useful insights into reality. जो भी situation होगी उसको deal करने के लिए, उसको tackle करने के लिए हमें एक decision making power develop हो जाती है mind में. या फिर आप चाहें तो इसके लिए लिख सकते हैं, the principles of management enable a manager to learn from past mistakes and to save time by solving recurring problems quickly. अब मान लीजिए पिछले साल में
उसने कोई सिमिलर सिचुएशन आई थी और उसमें कोई एक डिसीजन लिया था, उससे उसको बेनिफिट मिला था, तो वो सेम तरह का डिसीजन वो इस साल भी अप्लाई कर सकता है सेम सिचुएशन पे। तो ये क्या हो गया, पास्ट एक्सपीरियंसेस से उसने कुछ सीखा और उनको बार रिपीटेड नेचर में अगर वही सिचुएशन आ रही तो उस पर अप्लाई कर दिया। सो दिस इज़ कॉल्ड प्रोवाइडिंग द मैनेजर्स विद द यूजफुल इंसाइट्स इनटू रियलिटी। ठीक है, सेकंड पॉइंट देखते हैं हम। द सेकंड पॉइंट ऑफ इम्पॉर्टेंस ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट इज ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। एक ऑर्गेनाइजेशन ए है और एक ऑर्गेनाइजेशन है बी। ऑर्गेनाइजेशन ए कोई प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट फॉलो नहीं करती है, वाइल ऑर्गेनाइजेशन बी फॉलोज ऑल द रिक्वायर्ड प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट। सो इसका जो फाइनल इफेक्ट, फाइनल रिजल्ट होगा एट द एंड ऑफ द अकाउंटिंग पीरियड, वो क्या होगा, दैट इज द एफिशिएंसी लेवल इन ऑर्गेनाइजेशन बी विल इंक्रीज। ऑर्गेनाइजेशन बी का एफिशिएंसी लेवल इंक्रीज हो जाएगा बिकॉज विद द एप्लीकेशन ऑफ दीज प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट इट रिजल्ट्स इन ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। एक ऑर्गेनाइजेशन में तीन तरह के रिसोर्सेज होते हैं, मैन, मनी एंड मटेरियल। ठीक है, मैन यानी कि ह्यूमन रिसोर्स, मनी यानी कि फाइनेंस, एंड मटेरियल दैट इज रॉ मटेरियल्स। सो जब हम प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट अप्लाई करते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में, तो वहाँ पे ये तीनों तरह के रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो जाता है। सो दैट इज़ अगेन वन ऑफ द इम्पॉर्टेंस और वी कैन से द बेनिफिट दैट एन ऑर्गेनाइजेशन कैन डिराइव बाय अप्लाइंग द प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, वैसे तो मैंने अभी आपको प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट पढ़ाई नहीं है, आगे हम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लाइक प्रिंसिपल ऑफ डिविजन ऑफ वर्क, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, प्रिंसिपल ऑफ ऑर्डर, ये कुछ प्रिंसिपल्स हम पढ़ेंगे। दीज फैसिलिटेट इन बेटर यूटिलाइजेशन ऑफ ह्यूमन एंड फिजिकल रिसोर्सेज। जो भी हमारे पास में ह्यूमन रिसोर्सेज है, फिजिकल रिसोर्सेज है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, उनका बेस्ट यूटिलाइजेशन के लिए हमें मोटिवेट कर पाता है या इनेबल कर पाता है ये जो भी प्रिंसिपल्स हैं। देखते हैं थर्ड क्या है। द थर्ड इम्पॉर्टेंस ऑफ दीज प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट इज दे प्रोवाइड और दे हेल्प्स इन टेकिंग साइंटिफिक डिसीजंस। कल जो हमने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े थे उसमें एक कैरेक्टरिस्टिक हमने पढ़ा था कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, और वही होता है मेन कैरेक्टरिस्टिक साइंटिफिक डिसीजन का या साइंस का। जब हम प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट अप्लाई करके डिसीजंस लेते हैं, सो दीज डिसीजंस आर कॉल्ड साइंटिफिक नेचर। दीज डिसीजंस आर नॉट कॉल्ड बाय रेड टेपिज्म और कि भाई जिसको जैसा अच्छा लगा उसने डिसीजन ले लिया, मैं तो ऐसा ही हूँ, कन्वेंशनल मेथड्स पे ले लिए, या हमारे तो पिछले 4 साल से हम ऐसा ही करते आए हैं इसलिए ऐसा नहीं। ठीक है, अगर आपने पिछले 4 साल में कोई पर्टिकुलर डिसीजन लिया था तो उस समय सिचुएशन क्या थी, आज मार्केट में सिचुएशन क्या है। सो जब हम प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट को अप्लाई करते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में, तो मैनेजर हर डिसीजन को लेने से पहले सिचुएशंस को, बिजनेस एनवायरनमेंट को स्टडी करते हैं एंड अकॉर्डिंग टू द सिचुएशंस डिसीजंस लेते हैं। सो ऑल द डिसीजंस विल बी टेकन इन अ साइंटिफिक मैनर इन द ऑर्गेनाइजेशन वेयर प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट आर अप्लाइड। फिर आता है एक इम्पॉर्टेंस, दैट इज मीटिंग चेंजिंग एनवायरनमेंट रिक्वायरमेंट। मान लीजिए बिजनेस एनवायरनमेंट में, यानी कि बिजनेस एनवायरनमेंट में कौन कौन होते हैं ये आपको समझना है, हालांकि इसका एक वीडियो हम आगे बनाएंगे डिटेल में, बिजनेस एनवायरनमेंट का पूरा चैप्टर हमारा चैप्टर नंबर 3 जो है क्लास 12th का, वो बिजनेस एनवायरनमेंट का, उसमें हम डिटेल में इसको समझेंगे। फिर भी मैं आपको बताता हूँ, बिजनेस एनवायरनमेंट इंक्लूड्स ऑल द फैक्टर्स अफेक्टिंग द बिजनेस फ्रॉम आउटसाइड। आई रिपीट, बिजनेस एनवायरनमेंट इंक्लूड्स ऑल द फैक्टर्स विच अफेक्ट्स द वर्किंग ऑफ द बिजनेस, परफॉर्मेंस ऑफ द बिजनेस फ्रॉम आउटसाइड एक्सटर्नली। तो उसमें क्या क्या आता है, गवर्नमेंट टैक्स एंड टैक्स अथॉरिटीज, गवर्नमेंट पॉलिसीज, टैक्स अथॉरिटीज, नंबर ऑफ कॉम्पिटिटर्स इन द मार्केट, चेंज इन टेक्नोलॉजी, लॉज एंड लीगल रेगुलेशंस, एंड डिमांड एंड सप्लाई इन द मार्केट। ये जितने भी फैक्टर्स हैं जो बिजनेस की कंट्रोल के बियॉन्ड होते हैं, इसे हम बिजनेस एनवायरनमेंट में काउंट करते हैं। सो ये बिजनेस एनवायरनमेंट हमेशा क्या होता है, चेंज होता रहता है। न तो मार्केट में डिमांड कभी स्टैटिक रहती है,
ना मार्केट में टैक्स रेट्स कभी स्टैटिक रहती हैं, गवर्नमेंट पॉलिसीज हमेशा चेंज होती रहती हैं। तो जैसे जैसे ये चीज़ें चेंज होती हैं, लाइक टेक्नोलॉजी, मार्केट में टेक्नोलॉजी अगर चेंज हो जाती है तो आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन में भी न्यू अपडेटेड टेक्नोलॉजी लानी पड़ेगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, अभी कुछ 4-6 महीने पहले तक स्कूल्स में इस बच्चे जाते थे और टीचर्स जाते थे और वो क्लासरूम्स में उनको पढ़ाते थे। अभी रिसेंटली ऐसी सिचुएशन आ गई, नाउ वी हैव टू अडॉप्ट विद द चेंजिंग टेक्नोलॉजी, नाउ ऑल द स्टूडेंट्स इन ऑल द एरियाज ऑफ द कंट्री आर स्टडिंग ऑनलाइन। तो ये क्या था, चेंज इन टेक्नोलॉजी। तो अपने को टेक्नोलॉजी के साथ अपडेट तो होना ही पड़ेगा। सो जैसे ही कोई बिजनेस एनवायरनमेंट में चेंज आता है, सिमिलर चेंज हम ऑर्गेनाइजेशन में तभी इम्प्लीमेंट कर पाते हैं इफ़ेक्टिव तरीके में, अगर हमारे ऑर्गेनाइजेशन में प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट अप्लाई होते हैं। तो अगर हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन में प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट प्रॉपरली अप्लाई नहीं करते हैं, देन इट विल बिकम डिफ़िकल्ट फॉर अस टू मीट द चेंजिंग एनवायरनमेंट रिक्वायरमेंट इन आर ऑर्गेनाइजेशन। प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट आर हाउएवर जनरल गाइडलाइंस, है ना, दे डू नॉट प्रोवाइड एनी रेडीमेड सॉल्यूशंस, जनरल गाइडलाइंस हैं, बट स्टिल दे आर फ्लेक्सिबल एंड कैन बी मॉडिफाइड टू मीट द डायनेमिक बिजनेस एनवायरनमेंट, बिकॉज दे आर फ्लेक्सिबल इन नेचर, सो दे कैन बी मॉडिफाइड अकॉर्डिंग टू द चेंजिंग एनवायरनमेंट रिक्वायरमेंट्स। नेक्स्ट देखते हैं हम, अब आता है फिफ्थ, दैट इज फुलफिलिंग सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का मीनिंग तो हम क्लास 11th में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, दैट इज़ एक ऑर्गेनाइजेशन को सोसाइटी की तरफ कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज फुलफिल करनी होती है। और वैसे चैप्टर नंबर फर्स्ट में भी हमने पढ़ा था, दैट इज़ एवरी ऑर्गेनाइजेशन हैव 3 kinds ऑफ ऑब्जेक्टिव्स, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स, इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव्स एंड सोशल ऑब्जेक्टिव्स। तो ये सोशल ऑब्जेक्टिव्स जो है वही सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज में आता है, दैट इज़ फुलफिलिंग द एक्सपेक्टेशंस ऑफ द सोसाइटी। तो जब एक पर्सन को मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स पढ़ाए जाते हैं, तो प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट उस पर्सन को बताते हैं दैट इज़ एवरी ऑर्गेनाइजेशन इज़ एन आउटकम ऑफ सोसाइटी, एवरी ऑर्गेनाइजेशन एक्वायर्स इट्स फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, दैट इज़ लैंड, लेबर, कैपिटल, एवरी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन हैव बीन एक्वायर्ड बाय द ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम द सोसाइटी। सो इफ़ वी वॉन्ट टू सर्वाइव, ग्रो एंड एक्सपेंड आर बिजनेस इन दिस सोसाइटी, वी नीड टू टेक केयर एंड फुलफिल आर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज। वन मोर थिंग, दैट इज़ फॉर एग्जाम्पल, इफ इट कैन टेक प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी, एक प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी एम्फेसाइज फेयर ट्रीटमेंट टू ऑल वर्कर्स इन एन ऑर्गेनाइजेशन एंड हेल्प्स इन फुलफिलिंग सो रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स दैम। तो प्रिंसिपल ऑफ इक्विटी क्या कहता है, आपके ऑर्गेनाइजेशन में 50, 100, 200 जितने भी वर्कर्स हैं उनको किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन मत करो, सबको एक साथ ट्रीटमेंट दो। तो ये क्या हो गया, ये फुलफिलिंग सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स द पर्टिकुलर इंटरेस्ट ग्रुप। सो विद द प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट वी विल बी एबल टू फुलफिल ऑल आर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज इफेक्टिवली। और लास्ट सिग्निफिकेंस हमारा है मैनेजमेंट ट्रेनिंग एडुकेशन एंड रिसर्च थिंग्स, दीज प्रिंसिपल्स हेल्प्स इन मैनेजमेंट ट्रेनिंग इन एडुकेशन ऑफ मैनेजरियल थिंग्स एंड इन द रिसर्च वर्क इन द फील्ड ऑफ मैनेजमेंट। अगर प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट नहीं होंगे तो आप क्लास 11th एंड 12th में बिजनेस स्टडीज़ में क्या पढ़ोगे, अगर प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट नहीं होंगे तो हम हायर स्टडीज़ में BBA में MBA में क्या पढ़ेंगे। हमने पहले ही पढ़ा था व्हाइल स्टडिंग द नेचर ऑफ मैनेजमेंट दैट मैनेजमेंट हैज़ सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, थियोरिटिकल बॉडी ऑफ नॉलेज। तो वो थियोरिटिकल बॉडी ऑफ नॉलेज में आता क्या है, यही प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट तो आते हैं। सो दीज प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट इनेबल्स अ पर्सन टू अंडरगो विद द मैनेजमेंट ट्रेनिंग, विद द मैनेजमेंट एडुकेशन एंड विद द मैनेजमेंट रिसर्च वर्क। अगर मान लीजिए एक ऑर्गेनाइजेशन में कोई नया मैनेजर अपॉइंट हुआ है और हम चाहते हैं कि इस मैनेजर की जो एफिशिएंसी है वो थोड़ा सा इम्प्रूव हो, तो क्या तरीका हमारे पास में, हमारे पास में तरीका है कि उसको ट्रेनिंग दे। अब ट्रेनिंग में आप उसको क्या बताओगे, आप ट्रेनिंग में उसको प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट सिखाओगे, सो दैट ही कैन अप्लाई दीज प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट इन फ्यूचर इन हिज बिजनेस। सो दीज प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट हेल्प्स इन मैनेजमेंट ट्रेनिंग एडुकेशन एंड रिसर्च। तो 6 principles ऑफ मैनेजमेंट हमने पढ़े अभी तक, प्रोवाइडिंग मैनेजर्स विद द यूजफुल इनसाइट्स इनटू रियलिटी, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, साइंटिफिक डिसीजंस,
meeting changing environment requirement, fulfilling social responsibility, and the principles of management helps in management training, education, and research work. So this was our topic for today, that is significance and importance of principles of management. And tomorrow we will start with the Fayol's principles of management. Henry Fayol has given 14 principles of management. तब तक आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले मुझे Instagram पे फॉलो करना है, और अगर कोई डाउट होता है तो आपको वहाँ पे मुझे जब भी मैं लाइव आता हूँ पूछना है. दूसरा आपको क्या काम करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाके NCERT की बुक डाउनलोड करनी है, और उसमें चैप्टर नंबर 2 को ओपन करके ये जो मैंने इम्पॉर्टेंस ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट पढ़ाया है इसे उसमें से वापस से रीड आउट करना है और अपने खुद के नोट्स फॉर्म करने हैं. और तीसरा आपको क्या करना है, तीसरा आपको कल राइट 5 बजे सेकंड लेसन के लिए रेडी रहना है. घर पे रहें, सुरक्षित रहें, लेकिन पढ़ाई करते रहें. थैंक यू.